इस तरह अगर आपके भी चिक्स गिरते हैं, फीड खाते ही उल्टी कल्टी करने लग जाते हैं, उल्टे गिर जाते हैं या इस तरह बैठ जाते हैं, तो फीड में क्या नुकसान है, किस तरह इनको ठीक करना है। दोस्तों ये वाला जो सिस्टम है ना, फीड ज़्यादा मिकदार के अंदर ये खा रहे हैं, आपने फीड के अंदर क्या ऐसा मिक्स करके दें कि ये ऐसे ही बीमारी से निजात हासिल करें। तो दोस्तों ये है, इनको कब्ज़ की शिकायत है। कब्ज़ और अंतड़ियों का इन्फेक्शन जब हो जाता है तो फिर ऐसा ही अमल होता है। इसमें मैं आपको दिखाता चलूँ, ये वाला ब्लैक चिक्स जो आपको नज़र आ रहा है, ये भी इसी बीमारी का शिकार है। इसके लिए सबसे पहले एक काम करना है हमने कि इनको यहाँ पे देखें, इनकी पोलियों के ऊपर भी जमना शुरू हो गया है। चीनी वाला पानी देना है इनको, चीनी वाला पानी देंगे, तेज़ चीनी डालेंगे, बीच में थोड़ा सा ग्लूकोज भी इस्तेमाल करेंगे ताकि चिक्स हमारे जो हीटअप हुए पड़े हैं वो भी ठंडे हो जाएं। शदीद हबस के दिन है और ये गर्मी है। और साथ में हमने इसमें फीड के अंदर क्या मिक्स किया है, फीड के अंदर हमने दही मिक्स कर दिया है। तकरीबन ये 100 ग्राम के करीब फीड होगी, उसमें 3 चम्मच दही के मिक्स कर दिए हैं ताकि इनकी कब्ज़ टूट जाए और जो ये खाते पीते हैं इनको हज़म हो जाए। कब्ज़ की शिकायत हो गई है सारे चिक्स को, तो ये कब्ज़ की जो शिकायत है इसको ख़त्म करने के लिए हमने इस पानी को भी चीनी वाला करके रख दिया है, चीनी फुल तेज़ करके डाली है। तो ऐसी जो अलामात होती हैं, इसमें फ्लैशिंग की जाती है, चिक्स की फ्लैशिंग करेंगे तो ये सारे चिक्स एक्टिव हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे और इंशाल्लाह आगे अपनी ग्रोथ भी तेज़ करेंगे और सारा सिस्टम जो है ना इनका जो बैठ रहा है ये एक्टिव हो जाएगा दोबारा। साथ इनके पैरासीटामोल सिरप भी थोड़ा सा यूज़ कर देंगे फ्लैशिंग वाले पानी के अंदर ही, ताकि ये इनको बुखार ना ठहर जाए। क्या आपके फार्म में भी ये वाला मसला चल रहा है? ये जो बैठा हुआ है, गिरा हुआ है, इसको मैं उठा दूंगा इसको, ताकि ये फीड जो है ना ये वाली खा ले, दही वाली फीड खाएगा तो इंशाल्लाह ये एक्टिव हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। बाज़ औक़ात ऐसे भी हो जाता है कि हम फीड जो है ना वो ज़्यादा मिकदार में डाल रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा देर पड़ी रहती है तो भी ये कब्ज़ वाली अलामात पैदा हो जाती हैं। फीड खा कर इनका ना मैदा अंदर से डिस्टर्ब हो जाता है, ख़राब हो जाता है, उस ख़राब मैदे की वजह से फिर ये सारी अलामात पाई जाती हैं। तो दोस्तों आपने मेरी वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल एम आसिफ चिक्स फार्मर को सब्सक्राइब कर लेना है। डेली हम ऐसी टिप्स डालते रहते हैं ताकि आपको सही तरीके से बताया जा सके और गाइडेंस दी जा सके। कब्ज़ की शिकायत है तो इस कब्ज़ की शिकायत को रफ़ा करने के लिए दूध और चीनी वाला पानी इस्तेमाल करेंगे, थोड़ा सा दूध भी बीच में डाल देंगे, बकाया दही जो है इनकी फीड के ऊपर मिक्स करके डालेंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपका हमारा हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।